को भी लगता है कि हमारा दिल धक धक करता है। सो लेट मी टेलिंग यू, हमारा दिल धक धक नहीं करता है। हमारे दिल से दो आवाज आती है, वन इज लव एंड अदर इज डब। जब डॉक्टर हमें चेक करते हैं बाय द स्टेथोस्कोप तो उन्हें यही दो आवाज लब और डब सुनाई देती है। लब साउंड तब प्रोड्यूस होती है जब हमारी एट्रियोवेंट्रिकल वॉल्स बंद हो जाती हैं और डब साउंड तब प्रोड्यूस होती है जब हमारी सेमी लूनर वॉल्स बंद हो जाती हैं। डॉक्टर इन्हीं दो साउंड के बेसिस पे हमारे हार्ट को चेक करते हैं कि हमें कोई बीमारी है कि नहीं, और इन दो साउंड के अलावा कोई तीसरी साउंड प्रोड्यूस हो रही है या इन दो साउंड्स में कोई दिक्कत आ रही है, इट मीन्स हमारे हार्ट के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो आगे से अगर कोई आपसे कहे कि मेरा दिल धक धक कर रहा है तो उसको बताना कि दिल कभी धक धक नहीं करता। दिल में से सिर्फ दो आवाज आती है, एक लब होती है, दूसरी डब होती है। कमेंट्स में जरूर बताना कि ये इन्फॉर्मेशन पहले आपको पता थी या नहीं पता थी। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, शेयर कर देना एंड ऐसी और भी बहुत सारी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।